अमेज़फिट का बैंड 7 आ चुका है हमारे पास और इसका प्राइस है 3,499 रुपए। बॉक्स में मिलेगा एक प्रोप्राइटरी चार्जर, पेपर वर्क और बैंड 7 इटसेल्फ। ये अवेलेबल है 3 कलर्स में और इसका एमोलेड डिस्प्ले है 1.47 इंच का और ये आता है 232 mAh की बैटरी के साथ जो चल सकता है फॉर 18 डेज। हार्ट रेट और एसपीओ2 मॉनिटर तो है ही, आपको साथ ही साथ स्लीप ट्रैकिंग भी देखने को मिलेगा और इसमें मिलेगा आपको अप टू 120 स्पोर्ट्स मोड। तो रेडी हो जाइए भागने के लिए। इसका फुल रिव्यू जल्दी आएगा माई स्मार्ट प्राइस पर, तो फॉलो करना मत भूलिए।